अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वीडियो तैयार कर रहे हैं टेप की आवाज़ बढ़ाने के लिए। स्पेशली भाई स्नैन जिनका ताल्लुक मोटाबाद से हैं उनके लिए वीडियो तैयार कर रहे हैं। ठीक है, उन्होंने आवाज़ की कमी की शिकायत की थी, कह रहे थे कि आवाज़ कम है, उसकी ज़्यादा करनी है। तो बाकी हमने तो अपनी सेटिंग के मुताबिक आवाज़ पूरी रखी थी, लेकिन कई दोस्त फिर भी अगर मज़ीद आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए ये वीडियो तैयार कर रहे हैं। ठीक है, ये बेस टोन पर मैंने ना 2 निशान लगाए हैं। ठीक है, इसके ऊपर आपने 1K ऐड कर देनी है इसी तरह इसके ऊपर। ठीक है, एक यहाँ पर लगा देनी है 1K, और जो दूसरी 1K वो यहाँ पर लगा देनी है। ठीक है, तो जिन निशानों के ऊपर पैरेलल में लगानी है। ठीक है, इससे आपकी आवाज़ बढ़ जाएगी।